بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما فنعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله آپ میں سے بعض حضرات ریاض میں پرانے رہتے ہوں گے اور بعض نئے آئے ہوں گے آپ نے کسی جگہ اگر پہنچنا ہے اگر واقف ہیں اس جگہ سے پھر تو آپ کو کسی سے پوچھنے کی ضرورت ہی نہیں اور اگر واقف نہیں ہیں تو آپ پوچھ کر اس جگہ پر پہنچ سکتے ہیں وہ جگہ کون سے مخرج پر ہے اس شارع کا نام کیا ہے کون سی روڈ ہے اور اس کے دائیں بائیں کیا چیزیں ہیں مشہور چیزیں اس طریقے سے انسان اپنی منزل پر پہنچ سکتا ہے مثلاً میں نے جوازات جانا ہے ریاض کے جوازات کو جاننے والے ہاتھ کھڑا کریں کتنے لوگ ہیں جو جوازات کو جانتے ہیں اب جو لوگ ہاتھ کھڑا نہیں کر رہے اس کا معنی ہے ان کو اس کا علم نہیں وہ کیا کریں گے آپ سے پوچھیں گے اچھا جو جوازات کے راستے سے واقف ہیں وہ مجھ کو وہاں پہنچا دیں گے بغیر پیسے کے یا پیسے لیں گے آپ کون ہے جو بغیر پیسے کے مجھے وہاں پہنچائے ایک دو آدمی ہیں جن کے دل میں یہ درد ہے کہ وہ مجھ کو وہاں پہنچائیں اچھا ایسے ہی میں نے ایک اور گھر جانا ہے جس گھر سے مجھ کو نکالا گیا تھا جانتے ہیں اس گھر کا نام کیا ہے یعنی ہمیں جنت سے نکالا گیا میں نے جنت جانا ہے کون ہے جو مجھے جنت چھوڑ کر آئے گا ہے کوئی آدمی ہاتھ کھڑا کرے میں پیسے خود دوں گا اس کو آنے جانے کا کرایہ دوں گا کوئی ایک آدمی ہاتھ کھڑا کر کے کہے کہ میں آپ کو جنت میں پہنچا دوں گا ہے کوئی شخص اس لیے کہ جنت کے راستے سے آپ واقف نہیں جیسے وہ لوگ جنہوں نے ہاتھ نہیں اٹھائے جوازات کے راستے سے واقف نہیں ایسے ہی جنت کے راستے سے آپ واقف نہیں جوازات جانے کے لیے آپ نے
طریقہ یہ اختیار کیا کہ جس نے جوازات دیکھا ہے اس آدمی سے راستہ پوچھ لیا جائے تو انسان اس جگہ پر پہنچ سکتا ہے، ایسے ہی جنت جانے کے لیے اس آدمی سے راستہ پوچھ لیا جائے جو جنت میں ہو کے آیا ہے۔ کون ہے کائنات میں ایسا شخص جو جنت گیا بھی ہے پھر واپس بھی دنیا میں آ گیا؟ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کائنات میں وہ واحد ہی ہیں جو جا کر واپس آئے ہیں، وگرنا جانے والا کبھی واپس نہیں آتا۔ ہم نے تو کہانیاں بنائی ہیں نا کہ روحیں آتی ہیں جمعرات کو، جو روحیں جہنم میں ہیں ان کو کوئی آنے دے گا، اور جو جنت میں ہیں وہ آپ کا دال ساگ کھانے کے لیے آئیں گی۔ یہ قانون نہیں ہے کہ کوئی جانے کے بعد پھر واپس آ جائے، اور یہ اللہ تعالی نے شہید کو بھی عطا نہیں کیا۔ حدیث میں آتا ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ شہید کو جب جنت میں داخل کر دیا جاتا ہے، سبز قسم کے پرندوں کے قالبوں میں اس کی روح ڈال دی جاتی ہے اور اسے کہا جاتا ہے جنت میں جہاں سے تیرا دل چاہتا ہے کھاؤ، جہاں جانا چاہتے ہو جنت میں سیر کے لیے جاؤ، اور رات کو اگر بسیرا کرنا ہے تو رب نے اپنے عرش کے نیچے قندیلیں لگا رکھی ہیں، ان قندیلوں میں بسیرا کرنا۔ اللہ پوچھتا ہے اس شہید سے جو اللہ کے راستے میں کٹا ہے کہ میری جنت میں کسی چیز کی کمی ہے؟ تیرے دل میں کوئی تمنا آرزو موجود ہے جو تجھے جنت میں نہ ملی ہو؟ کوئی ایسی چیز مجھ کو بتلا۔ شہید جواب میں کہتا ہے یا اللہ تیری جنت میں کسی چیز کی کوئی کمی نہیں، ہر چیز مجھ کو جنت میں مل گئی۔ اللہ کہتا ہے کچھ اور؟ کہا نہیں سب کچھ۔ تیسری مرتبہ پوچھا کچھ اور؟ کہا اللہ اگر تو پوچھتا ہے، میرا دل چاہتا ہے کہ میری روح کو جو تو نے سبز قسم کے پرندوں کے قالبوں میں ڈال رکھا ہے میرے اصلی قالب میں ڈال دے، میرے اس جسم میں لوٹا دے، جو مزہ تیرے راستے میں کٹنے میں آتا ہے تیری جنت میں نہیں پاتا۔ اللہ تعالیٰ اس شہید سے کہتے ہیں کہ یہ میرا قانون ہے، جو ایک دفعہ آ گیا وہ واپس نہیں جائے گا۔ اشرف علی تھانوی اپنے نانا کے بارے میں لکھتے ہیں، سوانح حیات میں یہ قصہ موجود ہے، اشرف السوانح میں یہ قصہ موجود ہے کہ اشرف علی کے نانا کسی سفر میں تھے، راستے میں ڈاکوؤں سے آمنا سامنا ہو گیا، ڈاکو تعداد میں زیادہ تھے اور میرے نانا کے ساتھی کم، مقابلہ تو کیا لیکن تعداد کی قلت کی وجہ سے ڈاکو غالب آ گئے اور ان لوگوں نے تمام قافلے والوں کو شہید کر دیا۔ کہا شہادت کے بعد ایک عجیب واقعہ رونما ہوا کہ میرے نانا رات کو میری نانی کے پاس آئے اور جستے انصری کے ساتھ آئے اور ساتھ میں مٹھائی کا ڈبہ بھی لائے۔ کہنے لگے ہم ہر روز آیا کریں گے، تسلط دیکھیے اس کائنات پر، عالم ارواح پر، عالم برزخ پر اتنا زیادہ کہ جستے انصری کے ساتھ ہر روز آنے کا وعدہ کر رہے ہیں، لیکن شرط یہ ہے کسی کو بتانا نہیں۔ اشرف علی کہتے ہیں کہ میری نانی نے اس ڈر سے لوگوں میں یہ بات مشہور کر دی کہ کل کو یہ نہ کہیں کوئی کہ یہ مٹھائی کہاں سے لاتے ہیں، بچے جو کھا رہے ہیں کون ان کو دے کر جاتا ہے۔ اب اشرف علی تھانوی صاحب کے نانا پتہ نہیں کسی مٹھائی بنانے والے کی دکان پر
चोरी करके मिठाई लाते थे, या आलम बरजख में उन्होंने मिठाई बनाने का अपना कारखाना बनाया हुआ था। अशरफ अली थानवी कहते हैं, मेरी नानी ने इस तोहमत के डर से कि लोग पूछें शिबा करें, उनको ये शक गुजरे कि पता नहीं ये बच्चे मिठाई कहां से लाकर खाते हैं, कौन इनको देता है। इस तोहमत से बचने के लिए अशरफ अली की नानी ने सुबह को सबको बता दिया कि रात अशरफ अली के नाना आए थे और मिठाई का डब्बा लाए थे। अशरफ अली फरमाते हैं कि इसके बाद मेरे नाना कभी भी नहीं आए। यानी उन लोगों का भी ये अकीदा है कि वापस आ जाते हैं और कुछ साथ ले भी आते हैं, लेकिन अल्लाह शहीद को ये जवाब में कहता है कि नहीं, ये कानून नहीं, बस एक दफा तुम इस दुनिया से आ गए, अब दुनिया से वापस पलट कर, यहां से वापस पलट कर दुनिया में जाना नामुमकिन है तुम्हारे लिए। एक हस्ती है कायनात में जो गई, जाकर जन्नत का दरवाजा खटखटाया, पूछा कौन, कहा मैं मोहम्मद हूं अलैहिस्सलाम। एक रवायत में यह है कि जिब्रील साथ थे, जिब्रील ने जवाब दिया मैं हूं। एक रवायत में यह है कि अल्लाह के नबी ने खुद फरमाया कि मैं हूं। जिब्रील से जन्नत का दारोगा पूछता है तुम्हारे साथ भी कोई है या अकेले आए हो, कहने लगे नहीं, मेरे साथ मोहम्मद हैं सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम। कहा वो खुद आए हैं या उनको बुलाया गया है, कहा नहीं उनको बुलाया गया है। खुद आने वाले की इज्जत इतनी नहीं होती जितनी बुलाने वाले की होती है। जिसको बुलाया जाए उसके हाथ में कार्ड हो कि ये महफिल जो सजाई गई है इसमें आपकी शिरकत हमारे लिए बायस सआदत है, जिसको ये पैगाम मिलता है उसकी इज्जत की जाती है, और जो बिन बुलाए मेहमान आ जाए उसको धतकारा जाता है। कहा नहीं ये खुद नहीं आए, बुलाए गए। जन्नत का दरवाजा खोल दिया और क्या कहा कि अल्लाह ताला ने मुझे ये हुक्म दे रखा था कि मैं इस जन्नत के दरवाजे को किसी के लिए ना खोलूं, लेकिन जब जन्नत के दरवाजे पर दस्तक दे मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम तो मैं उसके लिए जन्नत का दरवाजा खोलूं। मुस्लिम की हदीस है, अल्लाह के नबी अलैहि सलातो वसलाम फरमाते हैं, जन्नत मोमिनों के करीब कर दी जाएगी। वउज़लिफतिल जन्नतु लिलमुत्तकीन, अल्लाह कुरान में बयान करता है कि जन्नत मोमिनों के करीब कर दी जाएगी। जब जन्नत को मोमिन देखेंगे तो इसमें दाखिल होने के लिए उठ खड़े होंगे। अब जन्नत का दरवाजा बंद है, कोई नहीं जो जन्नत के दरवाजे को खुलवाए। सोचने लगे कि किससे कहें कि वो जन्नत का दरवाजा खुलवा दे। दिल में ख्याल आया कि आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने इतनी इज्जत दी कि अपने हाथों से पैदा किया। इकट्ठे होकर आदम अलैहिस्सलाम के पास पहुंचे कि आदम, अल्लाह ने आपको इतनी इज्जत दी कि आपको अपने दोनों हाथों से बनाया, चलिए जन्नत का दरवाजा खुलवा दीजिए, हम जन्नत में दाखिल हो जाएं। फरमाने लगे मेरे बेटो, तुम्हें जन्नत से तुम्हारे बाप की गलती की वजह से निकाला गया, मैं ही तो तुम्हें जन्नत से निकलवाने वाला हूं, ये मैं नहीं कर सकता, जन्नत का दरवाजा खुलवा नहीं सकता। हां मेरे बेटे इब्राहिम के पास चले जाओ, उससे कहो। लोग इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पास आ गए, ए इब्राहिम आप अल्लाह के दोस्त हैं, खलीलुल्लाह हैं, आपने अल्लाह के लिए क्या कुछ नहीं किया, जितनी कुर्बानियां इब्राहिम खलीलुल्लाह ने अल्लाह की तौहीद के लिए दी वो अपनी मिसाल आप हैं। बेटे के गले पर छुरी चलाना, जलती हुई आग में कूद जाना, अपने बीवी और नौजायदा बच्चे को ऐसी जगह पर छोड़ना जहां पानी का नामो निशान नहीं है, कोई बस्ती नहीं है,
कोई पड़ोसी नहीं है, आने जाने वाले नहीं है। किस लिए? कि अल्लाह का घर आबाद हो जाए। इतनी कुर्बानियां दी आपने, आप अल्लाह के दोस्त हैं, ये जन्नत का दरवाजा खुलवा दे। इब्राहिम खलीलुल्लाह अलैहि सलातो वस्सलाम फरमाएंगे, मैं इस काबिल नहीं कि मैं जन्नत के दरवाजे को खुलवाऊं, तुम ऐसा करो मूसा कलीमुल्लाह के पास चले जाओ। लोग इकट्ठे होकर मूसा कलीमुल्लाह के पास पहुंचेंगे और अर्ज करेंगे, ए मूसा, अल्लाह ने तुझको यह मकाम अता फरमाया है और किसी को अता नहीं फरमाया कि अल्लाह ने तुझसे दुनिया में गुफ्तगू की है, तू कलीमुल्लाह है, यह दरवाजा तो जन्नत का खुलवा दें आप। मूसा अलैहि सलातो वस्सलाम फरमाने लगे, मैं इस काबिल नहीं कि जन्नत का दरवाजा खुलवाऊं, तुम ऐसा करो ईसा रूहुल्लाह के पास चले जाओ। लोग ईसा रूहुल्लाह के पास चले जाएंगे और कहेंगे, ऐ ईसा, तू अल्लाह का कलेमा है, अल्लाह की तरफ से रूह है, ये जन्नत का दरवाजा तो खुलवा दे। ईसा अलैहि सलातो वस्सलाम फरमाएंगे, मैं इस काबिल नहीं कि जन्नत के दरवाजे को खुलवाऊं, तुम मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम के पास चले जाओ। लोग इकट्ठे होकर अल्लाह के नबी अलैहि सलातो वस्सलाम के पास पहुंचेंगे और अर्ज करेंगे कि अल्लाह के नबी, जन्नत के दरवाजे को खुलवाइए। अल्लाह के नबी फरमाते हैं, मैं उठ खड़ा होऊंगा और जन्नत का दरवाजा मेरे लिए खोल दिया जाए। चारों इमामों में से कोई इमाम जन्नत का दरवाजा खुलवा सकता है, जन्नत की चिटखनी खुलवा सकता है, जन्नत के दरवाजे में से थोड़ा सा सुराख करके लोगों को अंदर दाखिल करवा सकता है। फिर क्या वजह है कि जो शख्स जन्नत का दरवाजा खुलवाता है, बाकी सारे अंबिया इनकार करते हैं, एक हस्ती है जो जन्नत का दरवाजा खुलवाती है, हम उसकी इत्तेबा नहीं करते हैं। चार इमामों के बारे में नजरिया कायम करते हैं कि चारों बरहक, जिसकी तकलीद करोगे जन्नत में चले जाओ। इन आइम्मा ने जन्नत को देखा है, जन्नत के रास्ते से वाकिफ हैं ये लोग। जब ये लोग जन्नत के रास्ते से वाकिफ नहीं, जो वाकिफ है उसकी इत्तेबा करने के लिए हम तैयार हैं। अच्छा, ये तो वो है जो जन्नत के रास्ते से वाकिफ है, जन्नत से होकर वापस आया है, जन्नत की उसने सैर की है। हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु मुलाकात करते हैं, अल्लाह के नबी फरमाते हैं, उमर, मैं जब जन्नत की सैर को गया, मैंने एक वहां बेहतरीन महल देखा। मैंने पूछा, ए जिब्रील, ये महल किसका है? अर्ज करने लगे अल्लाह के नबी, एक अरबी का है। कहा, मैं अरबी हूं? कहा, नहीं अल्लाह के नबी, आपका नहीं। कहा, फिर किसका है? कहा, कुरैशी, एक कुरैशी का है। कहा, मैं भी तो कुरैशी हूं, फिर मेरा है? अर्ज करने लगे, नहीं अल्लाह के नबी, आपका नहीं। कहा, फिर किसका है? अर्ज करने लगे, ए अल्लाह के नबी, ये आपके सहाबी उमर का महल है। नबी के दिल में यह तमन्ना पैदा हुई कि इस खूबसूरत महल की सैर की जाए, लेकिन देखा दरमियान में सहन में एक औरत बैठी। औरत को देखकर इरादा मुलतवी किया, वापस पलट आए, दुनिया में आकर कहने लगे, उमर, जब मुझको पता लगा ये तेरा महल है, मेरे दिल में ये इरादा पक्का हुआ कि मैं तेरे महल की सैर करूं, लेकिन मैंने तेरे महल के सहन में एक औरत को बैठे हुए देखा। ऐ उमर, मुझे तेरी गैरत याद आ गई, तेरी गैरत की वजह से मैं तेरे घर में दाखिल ना हो सका। जन्नत की सैर करने वाला कोई है चार इमामों में से जो जन्नत की सैर करके आया हो, जन्नत के बारे में कुछ बतला सकता हो? बिलाल से कहने लगे, बिलाल, क्या अमल करता है तू? मैंने अपने आगे आगे जूतों की आहट सुनी जन्नत में, मैंने अपने आगे आगे जूतों की आहट सुनी। मैंने जिब्रील से पूछा, ये किसके जूतों की आहट आ रही है? कहा, अल्लाह के नबी, ये आपके सहाबी बिलाल के जूतों की आहट है। कौन है जो जन्नत के वाकयात को मुशाहिदा करने के बाद वापस आकर अपनी उम्मत को और दूसरे लोगों को बतलाता है? चार इमाम नहीं, बारह नहीं, एक इमाम, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।
फिर ये वो हस्ती है कि जो जन्नत लेकर दे सकता। लोगों ने तो कहानियां बना रखी हैं ना, जैसे जकरिया साहब ने फजाइले सदकात में एक किस्सा बुजुर्ग का जिक्र किया कि वो एक ताजिर के पास आए, वो अपना मकान बना रहा था। कहा इस मकान पर कितना खर्चा करोगे? कहा इस मकान पर मैं 2 लाख दिरहम खर्च करूंगा। कहा अगर 2 लाख दिरहम तुम मुझको दे दो, मैं इसके बदले में जन्नत में तुमको मकान ले देता। उस ताजिर ने जेब से पैसे निकाले और उस बुजुर्ग के हवाले कर दिए। कहते हैं जकरिया साहब, आसमान से एक कागज बगैर रोशनाई के, बगैर स्याही के, अल्लाह की तरफ से लिखा हुआ जमीन पर गिर गया, जिस पर लिखा हुआ था कि इस बुजुर्ग ने जो जिम्मेदारी ली थी जन्नत लेकर देने की, अल्लाह ताला ने वो अपने जिम्मे ले ली है और इस आदमी को जन्नत अता कर दी। जब लोगों को इसका इल्म हुआ तो और ताजिर आए कि उससे 2 लाख दिरहम या 1 लाख दिरहम लिया था, हमसे 4 लाख या 2 लाख दिरहम लिया और हमें जन्नत ले दो। कहने लगे नहीं, जिसको लेकर देनी थी ले दी। सब कहानियां और झूठ और बकवास। कायनात में एक है जो जन्नत लेकर दे सकता, वो कौन है? मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम। उसने अपने चचा से क्या कहा था? या अम्मे कुल ला इलाहा इल्लल्लाह उहाद जुलका बिही इंदल्लाह। ए मेरे चचा, ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ लो, क्या मिलेगा? ला इलाहा इल्लल्लाह सिद्के दिल से पढ़ने वाले को क्या मिलेगा? मन काला ला इलाहा इल्लल्लाह दखल अल जन्ना। जो ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ेगा उसको जन्नत मिलेगी। आपने अपने चचा से क्या कहा? ए मेरे चचा, ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ो, मैं अल्लाह ताला से झगड़ कर जन्नत लेकर दूंगा। क्योंकि बुनियाद मौजूद है कि अल्लाह तूने खुद कहा है कि ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ने वाले के लिए जन्नत है। मेरे चचा ने भी ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ा है, जबरदस्ती नहीं, दलील मौजूद है। वरना क़यामत के दिन इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपने बाप को इस हालत में देखेंगे कि फरिश्तों ने जंजीरों में जकड़ा हुआ और खींच रहे हैं जहन्नम की तरफ। इब्राहीम खलीलुल्लाह अपने बाप के पास से गुजरेंगे और कहेंगे, बाबा मैंने दुनिया में तुझे ना कहा था, अब्बा तू किसकी इबादत करता है? माला यस्मा वला युबसिर वला युग्नि अनका शैआ। ए बाबा, मैं तुझे कहा नहीं करता था, जो सुन नहीं सकते वो इबादत के काबिल नहीं, जो देख नहीं सकते वो इबादत के काबिल नहीं, जो तेरी तकलीफ दूर नहीं कर सकते वो इबादत के काबिल नहीं। बाबा ये बुत थे ना मिट्टी के, ये देख नहीं सकते हैं, लिहाजा इनकी इबादत नहीं की जा सकती थी। ये सुन नहीं सकते थे, बाबा इनकी इबादत नहीं की जा सकती थी। समी व बसीर की इबादत की जाएगी, उनसे मांगा जाएगा, उनसे दुआएं की जाएंगी। आज हम भी आजर के तरीके पर, उनकी सुन्नत पर चलते हुए इन कब्र वालों को बुलाते हैं। कोई बदवी को बुला रहा है, कोई अब्दुल कादर जिलानी को बुला रहा है, कोई हजरत खिजर को पुकार रहा है, कोई पिराने पीर दस्तगीर कह रहा है, कोई बहावल हक बेड़ा धक, कोई कह रहा है ए मौला अली ये मुश्किल कुशा मेरी कश्ती पार लगा देना। जिसकी अपनी कश्ती कूफे के शहर में चौराहे में दरिया में डूबी, खारजियों ने हजरत अली को शहीद कर डाला। इससे बड़ी तकलीफ और कौन सी हो सकती है? जब हजरत अली अपनी कश्ती को किनारे ना लगा सके, मेरी और तेरी कश्ती को किनारे कैसे लगाएंगे? हम आजर की सुन्नत पर चलते हुए इन दरबारों को सजाते हैं और इन दरबार वालों से दुआएं मांगते हैं, इनके यहां रुकू और सुजूद करते हैं, कब्रों के तवाफ करते हैं। कोई ढकी छुपी बात नहीं।
मीडिया ने नंगा कर दिया है, इन लोगों को सामने ले आए हैं वो वीडियो बनाकर कि देखो अपनी आंखों से किस तरीके से कब्रों पर सजदे कर रहे हैं। कोई फर्क नहीं आजर के अकीदे में और आज के इस कब्र परस्त के अकीदे में। इब्राहिम अलैहिस्सलाम को जब अपने बाप को नसीहत कर रहे होंगे तो बाप कहेगा बेटा ये नसीहत का कौन सा मौका, अब नसीहत कोई फायदा दे सकती है, करने का जो काम है वो क्यों नहीं करता, मैं तुझसे वादा करता हूं कि आइंदा कभी भी तेरी नाफरमानी नहीं करूंगा। पहले इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जब कहा था कि बाबा मेरे पीछे आओ मैं नबी हूं मैं तुम्हें सिराते मुस्तकीम पर ले चलूं, कहने लगा ये मैंने जो बना रखे हैं ये कुछ नहीं कर सकते। इब्राहिम अलैहिस्सलाम कहते हैं कुछ नहीं कर सकते, कहा नहीं मैं इनको पूजूंगा। उस वक्त बात नहीं मानी लेकिन जब फंस गया कहने लगा मैं ये वादा करता हूं कि कभी भी तेरी नाफरमानी नहीं करूंगा, जा अपने रब से कोई रियायत लेकर दे सकता है तो ले दे। इब्राहिम अलैहिस्सलाम अब पहुंचे दरबार में अल्लाह के, कहने लगे या अल्लाह मैंने दुनिया में दुआ की थी और तूने मेरी दुआ को कबूल किया था। इब्राहिम वो दुआ क्या थी? अल्लाह दुआ ये थी कि मैदान महशर में लोगों के सामने मुझे जलील न करना, चुपके चुपके जो कुछ कहलवाना है कहलवा लेना, जो चीज मनवानी है मनवा लेना। जैसा कि हदीस में आता है अल्लाह अपने जिस बंदे पर मेहरबान होगा उसके कंधे पर हाथ रखेगा, उसको अपने करीब करेगा, सरगोशियां करेगा उसके साथ। लोग ना सुने मेरे बंदे की बातों को, लोग ना सुने, दुआ करें अल्लाह ताला हमें भी ऐसा ही बना दे कि अल्लाह हमसे ऐसी सरगोशियां करके हमारे कबीरा गुनाह हमारे सामने रखकर हमसे इकरार करवाए और फिर बख्श दे, करीब करेगा, कहेगा बंदे तूने ये गुनाह किया था या अल्लाह किया था, बंदे तूने ये गुनाह किया था या अल्लाह किया था, बंदे तूने ये गुनाह किया था या अल्लाह किया था, गलती हो गई। कहा बंदे या दुनिया में मैंने तेरी सतरपोशी की, आज मैदान महशर में मैं तेरे सारे गुनाहों को माफ कर देता हूं। एक और बंदे को करीब करेगा और उसको गिनवाएगा ये सगीरा गुनाह तू दुनिया में करता रहा, वो कहेगा या अल्लाह करता रहा। कहा जा मैंने तेरे सारे सगीरा गुनाह नेकियों में बदल दिए। अब ये डर रहा था, जब अल्लाह सगीरा गुनाह इसको गिनवा रहा था ये खौफ ज़दा था कि ये तो सगीरा हैं कहीं कबीरा गुनाह अल्लाह मेरे सामने ना ले आए वरना बचाव का कोई रास्ता नहीं। अब जब इसने अल्लाह की ये रहमत देखी कि अल्लाह ताला ने इसके सगीरा गुनाहों को नेकियों में बदल दिया, खुद कहने लगा, पहले डर रहा था कि अल्लाह सामने ना ले आए, फिर खुद कहने लगा अल्लाह मैंने तो बहुत से कबीरा गुनाह भी किए हुए हैं जो मुझे नजर नहीं आ रहे, क्यों? इस उम्मीद पर कि जिस अल्लाह ने मेरे सगीरा गुनाहों को नेकियों में बदल दिया वही अल्लाह मेरे कबीरा गुनाहों को भी नेकियों में बदल दे। अल्लाह जब अपने बंदे की ये बात सुनता है तो हंस पड़ता है कि बंदा पहले डर रहा है, जब देखता है कि मेरे नामा आमाल में नेकियां आ गई गुनाहों के बदले में तो खुद बतला रहा है कि अल्लाह मेरे कबीरा गुनाह भी नेकियों में बदल दे, अल्लाह उसके कबीरा गुनाह भी नेकियों में बदल देता है। चूंकि ये रुसवाई बड़ी रुसवाई है इसलिए इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने दुनिया में ही रब से ये दुआ की थी कि अल्लाह मुझे मैदान महशर में रुसवा न करना, और ये दुआ कबूल हुई थी। अल्लाह की मर्जी दुआ कबूल करे या ना करे जबरदस्ती कोई नहीं करवा सकता। हदीस में आता है नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ की या अल्लाह मुझे माँ की कब्र की जियारत की इजाजत अता फरमा। अल्लाह ताला ने इजाजत दे दी, अपने सहाबा को लेकर चले। जब मां की कब्र पर पहुंचे मां याद आ गई और आंखों से आंसू बहने लगे, बेख्तियार रोने लगे। सहाबा जो इर्द गिर्द खड़े हैं वो भी अपने आका के रोने की वजह से रो रहे हैं। रोते हुए अल्लाह ताला से अल्लाह के नबी दुआ करते हैं या अल्लाह
तूने मुझे ज्यारत की इजाजत दी, मुझे इस बात की भी इजाजत दे दे कि मैं अपनी माँ की मगफरत की भी दुआ करूं। अल्लाह ताला ने अपने नबी की इस दुआ को कबूल नहीं किया। इब्राहिम अलैहिस्सलाम की वो दुआ कबूल हो गई थी कि मैदान माशर में रुस्वा नहीं करना। इब्राहिम, कौन सी रुस्वाई है? कहा, या अल्लाह, जिस आदमी को फरिश्ते खींच रहे हैं जहन्नम की तरफ, उसमें तेरे इब्राहिम का नाम आता है कि ये इब्राहिम का बाप है। मेरा नाम आया, मेरे नाम आने की वजह से मेरी रुसवाई है, इससे बड़ी रुसवाई कौन सी है कि फरिश्ते मेरे बाप को खींच कर ले जाएं। अल्लाह फरमाता है, इब्राहिम अच्छा फिर देख अपने बाप की तरफ। जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने दोबारा निगाह डाली अपने बाप पर, तो अल्लाह ताला ने आजर की शक्ल को बदलकर जानवर की शक्ल बना दी और फरिश्ते उसको खींचकर जहन्नम के रास्ते पर ले चले। इब्राहिम, अब तो कोई रुसवाई नहीं ना, किसी को कोई पता नहीं कि ये जानवर कौन है। जानवर है, आजर का बाप नहीं, उसकी शक्ल बदल दी गई, जानवर बन गया, अब आजर को पहचानने वाला कोई नहीं। लिहाजा इब्राहिम, तेरी रुसवाई का सामान हमने खत्म कर दिया, लेकिन याद रख, मेरे नजदीक कानून सबके लिए बराबर है, जो ला इलाहा इल्लल्लाह न पढ़ेगा, सिद के दिल से तौहीद को कबूल नहीं करेगा, मैं उसको जन्नत में दाखिल नहीं करूंगा, चाहे तेरा बाप ही क्यों। अल्लाह के नबी ने जो अपने चचा से कहा था, ए चचा ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ो, इसके बदले में मिलेगा क्या? रब से झगड़ कर भी जन्नत ली तो लेकर दूंगा, क्योंकि तूने कलमा पढ़ा है और अल्लाह ने जन्नत बनाई ही अहले तौहीद के लिए है। ये जन्नत भी अहले तौहीद के लिए, ये दुनिया भी अहले तौहीद के लिए। फरमाया नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, जब तक ये दुनिया उस वक्त तक कायम रहेगी जब तक अहले तौहीद यहां रहेंगे, अल्लाह के नाम लेने वाले रहेंगे, और जिस दिन इस कायनात में अल्लाह का नाम लेने वाला कोई नहीं होगा, अल्लाह इस दुनिया को लपेट देगा, क़यामत बरपा कर दी जाएगी। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक सहाबी था, बल्कि एक औरत का वाकया आता है। एक औरत अल्लाह के नबी के पास आई और आकर कहने लगी, अल्लाह के नबी दुआ कीजिए, अल्लाह मुझे भी जन्नत में दाखिल कर दे। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाने लगे, उस बुढ़िया से कोई बूढ़ी औरत जन्नत में दाखिल नहीं हो सकती। अब ये हैरान परेशान, कोई बूढ़ी औरत जन्नत में नहीं जाएगी ऐ अल्लाह के नबी? आपने फरमाया, हां कोई बूढ़ी औरत जन्नत में नहीं जाएगी। अब ये बड़ी अफसुरदा हुई कि मैं अब जन्नत में कैसे जाऊं? नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी परेशानी देखी, फरमाने लगे, अल्लाह ताला तुझको जन्नत में दाखिल करने से पहले जवान कर देगा। कौन है ये जन्नत लेकर दे रहा है? क्या बुढ़िया परेशान ना हो, अल्लाह तुझको जन्नत में दाखिल करने से पहले जवान कर देगा। उम्मे हारसा आई नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास। इनका बेटा हारसा रजी अल्लाह ताला अन्हो शहीद हुए इस हालत में कि अपना तीर इनको लगा और अपने तीर की वजह से इनकी मौत आ गई। लोग कहने लगे, इसको शहादत नहीं मिली। शहादत तो तब मिलती जब काफरों की तरफ से तीर आता, उस तीर की वजह से ये कत्ल किए जाते, तब तो ये शहीद बनते। अब ये शहीद नहीं, अपने ही तीर से ये कत्ल हुए। उम्मे हारसा को पता लगा, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास तशरीफ लाई, अर्ज करने लगी, ऐ अल्लाह के नबी बतलाइए हारसा कहां? अगर जहन्नम में है तो मैं उसके लिए रोऊं कि मेरा बेटा गया और जहन्नम में पहुंचा, मेरे बेटे की जिंदगी खत्म हुई और इसका ठिकाना भी जहन्नम है। अगर वो जहन्नम में गया तो मैं उसके लिए रोऊं, और अगर वो जन्नत में है तो मैं खुश हो जाऊं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, ए उम्मा हारसा, तू जन्नत की बात करती है,
जन्नत एक नहीं, जन्नत के तो 100 दर्जे हैं, और तेरा बेटा जन्नत के सबसे ऊंचे दर्जे जन्नतुल फिरदौस में है। कौन है जन्नत के बारे में बतलाने वाला, लोगों को खुशखबरियां देने वाला कि ये जन्नती है कि जहन्नमी है? नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में एक शख्स मैदान जंग में शरीक था और बड़ी बहादुरी से लड़ रहा था। एक सहाबी आकर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास उसका वाकया जिक्र करते हैं, ऐ अल्लाह के नबी, आज तो फला आदमी ने मैदान मार लिया, ऐसी बहादुरी से लड़ा कि जहां भी जंग की चक्की जोरों पर होती वहीं कूद पड़ता, जिस आदमी के पीछे लगता उसको कत्ल किए बगैर पीछे न हटता। ऐ अल्लाह के नबी, उसने बहुत से कुफार को कत्ल किया। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाने लगे, फहुवा फिन्नार, ये जहन्नमी है। सहाबा कहने लगे, ऐ अल्लाह के नबी, अगर ये जहन्नमी है तो हम में से कौन जन्नत में जा सकता है? ऐसा बहादुर शख्स, अल्लाह के रास्ते में लड़ने वाला, आप इसके बारे में फरमा रहे हैं ये जहन्नमी है, अगर ये जहन्नमी है हम में से कौन जन्नत में जाएगा? नबी की बात थी, वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वहयु यूहा। ये नबी बोलता है तो उस वक्त जब फरिश्ता वही लेकर आता, जब आपने फरमाया ये जहन्नमी है, मुसलमान है, जहन्नमी है, नबी के जमाने में मौजूद है और जहन्नमी है, सहाबा यकीन कर गए, लेकिन दिल में खटखटा रहा, वसवसा रहा, ये कैसे जहन्नम में जाएगा? मुजाहिद है, मुजाहिद के खून का कतरा बाद में जमीन पर गिरता है, अल्लाह उसके गुनाह पहले ही माफ कर देते हैं, ये जहन्नमी कैसे? एक सहाबी कहने लगा, ये मुझ पर छोड़ो, मैं इसकी खबर लेकर आऊंगा। वो सहाबी जो मैदान जंग में शरीक था, उसने जंग से अपना ताल्लुक तोड़ लिया, और इस आदमी को अपना टारगेट बनाया। वो सहाबी कहते हैं, जहां ये रुकता मैं भी रुक जाता, जहां ये दौड़ता मैं भी दौड़ पड़ता, यहां तक कि इस ये मार्के में शरीक हुआ और एक जगह पर शदीद जख्मी हुआ। शदीद जख्मी होने के बाद इसने तलवार को जमीन में गाड़ दिया, तलवार की नोक को अपने सीने के दरमियान में रखा और अपना पूरा वजन उस तलवार पर डालकर खुदकुशी कर ली। ये दौड़ता हुआ नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुंचा और कहने लगा, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्न मुहम्मदर रसूलुल्लाह। अल्लाह के नबी पूछते हैं, इस वक्त गवाही देने का क्या मौका है? कलमे का विर्द नहीं किया जाता? अफजलु जिक्र ला इलाहा इल्लल्लाह, जिक्र तो ला इलाहा इल्लल्लाह है, ये तो सिर्फ गवाही देने के लिए अल्लाह ने कलमा रखा है, लेकिन इस मौके पर गवाही देने का क्या मतलब? कहने लगा, अल्लाह के नबी, आपने सच फरमाया था कि ये शख्स जहन्नमी है, मैंने उसका अंजाम देखा है, उसने शदीद जख्मी हुआ और वो जहन्नम में पहुंच गया। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वाले वसल्लम, नबी जिसको जन्नती करार दें वो जन्नती, जिसको जहन्नमी करार दें वो जहन्नमी। ये जन्नत और जहन्नम की खुशखबरी देने वाला, और जन्नत की खुशखबरी ही नहीं बल्कि जन्नत भी लेकर देने वाला। एक सहाबी आए, आकर पूछने लगे, अल्लाह के नबी फरमाते हैं ये काम करो। कहने लगे, ऐ अल्लाह के नबी, अगर मैं ये करूं मिलेगा क्या? आपने फरमाया जन्नत। हजरत उस्मान ने कितनी मर्तबा जन्नत अल्लाह के नबी से ली, ऐ उस्मान तेरे लिए जन्नत, ये काम कर तेरे लिए जन्नत, कुआं खरीद के मुसलमानों के लिए वक्फ कर दे उसके लिए जन्नत, मस्जिद नबी की तौसी कर दे उसके लिए जन्नत, ये जो लश्कर जा रहा है इसमें माल अता किया हजरत उस्मान ने, 100 ऊंट लदे लदाए,
अल्लाह के नबी ने अपना चेहरा फेर कर फिर अपील की, हजरत उस्मान फिर खड़े हो गए, कहने लगे 100 और ऊंट लदे लदाए। हजरत उस्मान ने तीसरी मर्तबा अल्लाह के नबी की अपील पर फरमाया, ए अल्लाह के नबी 100 और ऊंट लदे लदाए। 7 मर्तबा अल्लाह के नबी ने ऐलान किया और 7 मर्तबा हजरत उस्मान खड़े हो गए, मिलेगा क्या? हर 100 ऊंट के बाद फरमाया तेरे लिए जन्नत, तेरे लिए जन्नत, तेरे लिए जन्नत। 7वीं मर्तबा फरमाया अल्लाह के नबी ने, ए उस्मान कदिन कदिन बस कर बस कर, मैं गवाह बन गया हूं कि अल्लाह ताला ने तुझको जन्नत लिख दी, अल्लाह ने मुझे गवाह बना दिया है तेरी जन्नत के लिए। और फरमाया अल्लाह ताला ने क्या कहा, उस्मान आज के बाद कोई अमल ना करे फिर भी वो जन्नती है। हजरत उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हु अपने घर तशरीफ ले गए और वहां से 1000 सोने के दीनार, सोने के सिक्के लेकर आए और नबी की झोली में डाल दिए। अल्लाह के नबी वो सिक्के आसमान की तरफ उछाल रहे हैं और फरमा रहे हैं, ए अल्लाह मैं उस्मान से राजी हो गया, तू भी उस्मान से राजी हो जा। कौन है जन्नत लेकर देने वाला? एक शख्स नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत किया करता था, अल्लाह के नबी उससे खुश हुए, उसकी खिदमत से खुश हुए। आपके वजू का पानी लेकर आता, आपकी तहारत का पानी साथ लेकर आता, आपकी मसवाक साथ लेकर आता, रात की तारीकी में सब चीजें आपके सामने हाजिर करता। अल्लाह के नबी उससे खुश हुए, कहने लगे मांग क्या मांगता, अब दुनियादार होता तो मांग लेता माल दुनिया का। अर्ज करने लगा, ए अल्लाह के नबी जन्नत में आपकी रिफाकत मांगता हूं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम फरमाने लगे, अवा गैरा जालिक, कुछ और मांग ले। कहने लगा, जो मांगना था मांग लिया, इसके बाद कुछ नहीं मांगता। आपने फरमाया, अच्छा अगर जन्नत में मेरी रिफाकत मांगता है तो रब के सामने अपनी पेशानियों को ज्यादा झुका, कसरत से सजदे कर, नमाजें पढ़ और मेरी मदद कर इस बात पर कि मैं क्यामत के दिन तुझको अपने साथ जन्नत में लेकर जाऊं। यह है जन्नत लेकर देने वाला। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह लेकर दे सकते हैं, इमाम शाफई, इमाम मालिक, अहमद इब्ने हंबल, उलमाए देवबंद, कासम नानोतवी साहब, रशीद अहमद गंगोही साहब, हकीम उल उम्मत अशरफ अली थानवी साहब, मौलवी जकरिया साहब जन्नत लेकर दे सकते हैं? जो लेकर देने वाला है उसकी इत्तिबा आप करने को तैयार नहीं, और जो लेकर नहीं दे सकते उनकी तकलीद करने के लिए आप हर वक्त तैयार। मैं रफुल यदैन के बगैर नमाज पढ़ता हूं, इसलिए पढ़ता हूं कि मेरे इमाम ने रफुल यदैन के बगैर ही नमाज पढ़ी। किसको तरजीह दी? अपने इमाम को। मैं चूंकि देवबंदी मजहब से ताल्लुक रखता हूं, लिहाजा मेरे अकायद वही हैं जो उलमाए देवबंद के। ये जन्नत ले देंगे आपको, इन्होंने जन्नत के रास्ते को देखा है, जन्नत की सैर की है। इनमें से किसी को तो ये भी पता नहीं, हम दुआ तो करते हैं, हुस्ने ज़न रखते हैं, अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि अल्लाह इन आइम्मा को, आइम्मा हदीस को, मुहद्दिसीन को, मुफस्सरीन को, इन सबको जन्नत में दाखिल कर दे। लेकिन किसी के पास सर्टिफिकेट तो नहीं, अपना सर्टिफिकेट नहीं। हाँ उसके पास है जिसको इसने दिया है, रज़ी अल्लाह अन्हुम वरज़ू अन। क्या सर्टिफिकेट दिया? कि उमर की तलवार नियाम में तड़प रही है, मचल रही है। और अर्ज करते हैं, अल्लाह के नबी इजाजत तो दो, मैं इसकी गर्दन उड़ा दूं। क्यों? ये मुनाफिक है अल्लाह के नबी, इसने आपका राज वहां तक पहुंचाने की कोशिश की है, मक्के पहुंचाने की कोशिश की है, ये निफाक की दलील है, इजाजत दे दो मुझको। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, उमर जानता है ये कौन है? ये वो है जिसने बदर में शिरकत की, और तुझको मालूम होना चाहिए बदर में शिरकत करने वालों के बारे में अल्लाह ने क्या कहा, इफ अलू मा शे तुम कद गफरतु लकुम,
जाओ जो मर्जी करो, मैं तुम्हें किसी गुनाह के बदले में नहीं पकड़ूंगा, मैंने तुमको बख्श दिया। कहा तलवार निकाल कर इसकी गर्दन को कलम करने का इरादा रखते हैं, नबी की बात सुनकर आंखों से आंसू बह पड़ते हैं। एक औरत के खून के छींटे खालिद इब्ने वलीद पर पड़े और वो औरत बदकारी करने वाली थी, रजम किया जा रहा था। खालिद इब्ने वलीद ने बुरा भला कहा उस औरत को कि कैसी गंदी औरत थी जिसके खून के छींटे मेरे लिबास पर पड़ गए। अल्लाह के नबी ने हजरत खालिद से क्या कहा, खालिद क्या कह रहे हो, ये औरत इसने ऐसी तौबा की, अगर इस अकेली औरत की तौबा को पूरे मदीने पर तकसीम कर दिया जाए, अल्लाह ताला इस अकेली औरत की तौबा की वजह से पूरे मदीने को माफ करते। उसके पास गारंटी है जिसको ये गारंटी देता है रजी अल्लाह अनहुम वरजू अनहु, या वो गारंटी देता है कि मैं इनसे राजी ये मुझसे राजी, या ये गारंटी देता है जिसको उसने भेजा कि ये जन्नती है या जहन्नमी है। और किसी के पास कोई गारंटी नहीं कि वो जन्नत में जाएगा या नहीं जाएगा। ये कौन है जो रो रहा है, किस लिए रो रहा है, अपनी उम्मत को जन्नत में दाखिल करने के लिए रो रहा है। अल्लाह भेजता है जिब्रील को, जिब्रील जाओ मेरे नबी से पूछो मा युबकीक, क्या चीज रुलाती है तुमको, क्यों रो रहे हो, क्या अल्लाह को पता नहीं था कि मेरा पैगंबर क्यों रो रहा है। कहा जिब्रील जाओ पूछो। जिब्रील आए, आकर पैगाम देने लगे, अल्लाह के नबी अल्लाह पूछ रहा है मा युबकी, तुझे क्या चीज रुलाती है, क्यों रो रहा है। जवाब में अल्लाह के नबी फरमाते हैं जिब्रील अल्लाह को यह बात बतला दो, हालांकि अल्लाह को सब कुछ पता है, रब्बे उम्मती रब्बे उम्मती, अल्लाह मेरी उम्मत अल्लाह मेरी उम्मत। जिब्रील पैगाम लेकर गए, अल्लाह ने फिर भेजा जिब्रील वापस जाओ और मेरे नबी को पैगाम दो। क्या पैगाम दो, कि ऐ अल्लाह के नबी क़यामत के दिन तेरा रब तेरी उम्मत के बारे में तुझे राजी कर देगा, नाराज नहीं करेगा। कैसे राजी करेगा, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम फरमाते हैं मैं अल्लाह के अर्श का पाया थाम कर सजदे में गिरूंगा, किस लिए, अपनी बेटी को बचाने के लिए, अपने बेटों को, अपने रिश्तेदारों को, अबू तालिब और अबू लहब को जन्नत में भिजवाने के लिए। आप तो अपनी उम्मत से अपनी उम्मत पर इतने मेहरबान हैं। फरमाया हर नबी की एक दुआ है जिसको अल्लाह ताला कबूल करता है और हर नबी ने दुआ अपनी जिंदगी में मांग ली। मैंने उस दुआ को जो अल्लाह ने कबूल करनी है उस दिन के लिए रख छोड़ा। ऐ अल्लाह के नबी आप क्या दुआ करेंगे उस वक्त, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं उस वक्त मैं अपनी उम्मत की मगफरत की दुआ करूं। वो रो रहा है, जिब्रील आ रहे हैं, जिब्रील को वजह बतला रहे हैं और उसकी तशरीह अल्लाह के नबी खुद फरमाते हैं कि मैं अर्श का पाया थाम कर सजदे में गिर जाऊंगा, यहां तक कि मेरी जबान से वो कलेमात अदा होंगे जिनका मुझे अभी इल्म नहीं, अल्लाह उस मौके पर मुझको सिखलाएगा। अल्लाह के नबी आलिमुल गैब नहीं, खुद फरमाते हैं मुझे इल्म नहीं उन दुआओं का, कि वो तारीफों के कलेमात जो मेरी जबान से निकलेंगे उस मौके पर अल्लाह ताला मुझे सिखाएगा कि ये कलेमात पढ़िए, मैं अपना सर सजदे में रख दूंगा, वो कलेमात पढ़ूंगा, पता नहीं कितनी देर सजदे में पड़ा रहूंगा, यहां तक कि अल्लाह कहेगा इरफा रासक सलतोता, अल्लाह के नबी सर उठाइए मांगिए, क्या मांगते हैं मैं आपकी मांगत को पूरा करूं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जब अल्लाह ताला मुझसे पूछेगा मैं कहूंगा रब्बे उम्मती, जहन्नम में बहुत से उम्मती मेरे जल रहे हैं,
उनको जहन्नम से निकाल। अल्लाह कहेगा अच्छा जा निकाल लाओ। अल्लाह किसको निकालूं? कहा जिसके दिल में जौ के बराबर ईमान है उसको निकाल लाओ। अल्लाह के नबी फरमाते हैं मैं उन आदमियों के जिनके दिल में जौ के बराबर ईमान है मैं निकाल लाऊंगा, फिर आकर सजदे में गिर जाऊंगा, फिर अल्लाह ताला की हम्दो सना बयान करूंगा। अल्लाह कहेगा अपना सर उठाइए मांगिए। क्या मांगते हैं? कि अल्लाह अभी भी बहुत से जहन्नमी मेरी उम्मत के जहन्नम में जल रहे हैं उनको निकाल दीजिए। अल्लाह कहेगा अच्छा जाओ निकाल लो। कहा अल्लाह किसको निकालूं? कहा जिसके दिल में राई के दाने के बराबर भी ईमान है उसको भी निकाल लो। उसको निकाल कर लाएंगे, फिर सजदे में गिर जाएंगे, अल्लाह की हमदो सना बयान करेंगे। अल्लाह कहेगा सर उठाइए मांगिए। अब क्या मांगते हैं? कहा अल्लाह अभी भी बहुत से जहन्नमी बहुत से उम्मती जहन्नम में जल रहे हैं। कहा अच्छा जाइए निकाल लाइए। किसको निकाल कर रहा हूं ऐ अल्लाह? फरमाया जिसके दिल में छोटे से छोटे राई के दाने के बराबर ईमान है उसको भी निकाल लो। एक राई का दाना बड़ा होता है और एक बारीक होता है। कहा जिसके दिल में इतना ईमान है कि जो राई के छोटे से दाने के बराबर है उसको भी निकाल ला। अल्लाह के नबी फिर निकाल लाएंगे, देखेंगे अभी भी बहुत से उम्मती जल रहे हैं, फिर आकर सजदे में गिर जाएंगे। फिर अल्लाह कहेगा अच्छा आप सर उठाइए मांगिए। क्या मांगते हैं? कहा अल्लाह बहुत से उम्मती हैं अभी भी। कहा अच्छा किसको निकालना चाहते हैं? अल्लाह के नबी फरमाए अर्ज करेंगे ऐ अल्लाह जिसके दिल में अकीदा है तौहीद है उसको निकाल, उसने जिंदगी में कोई अमल नहीं किया उसको भी निकाल दे। अल्लाह कहेगा मोहम्मद ये तेरा काम नहीं। अलैहिस्सलातु वस्सलाम उन्होंने मेरी तौहीद का इकरार किया था ना, कोई अमल नहीं किया था। अल्लाह फरमाता है, अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि अल्लाह एक मुट्ठी, और अल्लाह की मुट्ठी पता है कितनी बड़ी है? क़यामत के दिन जमीन और आसमान को अल्लाह अपनी मुट्ठी में ले लेगा और पूछेगा लेमन इल मुल्क उल यौम, किसकी बादशाहत है, किसका डंका बजता है, किसके हुक्म चलते हैं, कौन है अपने आप को दाता कहने वाला, बरी करने वाला, औलाद देने वाला, बेड़ी कश्ती किनारे लगाने वाला, कौन है मरीजों को शिफा देने वाला, लेमन इल मुल्क उल यौम, किसकी बादशाहत है आज, किसका सिक्का चलता है, खाजा का सिक्का चलता है, अब बतलाओ किसका सिक्का चलता है। वो मुट्ठी जिसमें पूरे जमीन और आसमान होंगे, इतनी बड़ी मुट्ठी। अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि अल्लाह एक मुट्ठी जहन्नम से निकाल कर फिर जहन्नम में फेंक देगा, जन्नत में फेंक देगा जहन्नम से वो मुट्ठी निकाल कर, जिसमें वो लोग होंगे जिन्होंने सिर्फ अकीदा तौहीद को तस्लीम किया। यह है जन्नत लेकर देने वाला, रो रो कर लेकर देने वाला, सजदे में गिरकर मांगने वाला, अल्लाह मेरे उम्मतियों को जहन्नम से निकाल। इमाम अबू हनीफा भी गिरेंगे ना सजदे में, इमाम मालिक भी अर्श का पाया थाम कर सजदे में गिरेंगे, कोई और उलमा में से उलमाए देवबंद उलमाए बरेली कोई हैं जो नहीं गिरेंगे, जो पाया नहीं थामेंगे, जिनके हाथ में हमद का झंडा नहीं होगा, जो पूरी बनी आदम के सरदार नहीं होंगे, हम उनके पीछे चलने के लिए तैयार। नमाज कौन सी पढ़ते हैं? हनफी। रोजा हनफी, निकाह हनफी, तलाक हनफी। जब तलाक दे देते हैं तीन तलाकें, उधर से नजर आता है हलाला। मुफ्ती साहब के पास जाते हैं, वो कहते हैं हलाले के बगैर कोई चारा कार नहीं। अब इसकी गैरत भी गवारा नहीं करती कि एक दो दिन के लिए दे आऊं फिर ले आऊं, मजबूर होकर अहले हदीस के पास आता है। अहले हदीस इसके सामने हदीस रख देते हैं, अपने मतलब की लेते हो और पूरी शरीयत को छोड़ देते हो। तलाक के मसले में हदीस याद आती है, नमाज के मसले में हदीस याद नहीं आती। अल्लाह के नबी की सुन्नत है रफुल यदैन करना, सारी उम्र करते रहे, कोई एक हदीस भी इस कायनात में ऐसी मौजूद नहीं कि अल्लाह के नबी ने कभी तर्क की। अल्लाह के नबी का हुक्म है ला सलात लिमन लम यक्रा बिफातिहतिल किताब, सूरत फातिहा के बगैर नमाज नहीं होती। अल्लाह के नबी फरमाते हैं इजा अम्मन अल इमामु फअम्मनू, जब इमाम आमीन कहे तो आमीन कहो। ऐ अल्लाह के नबी मिलेगा क्या? फरमाया जिसकी आमीन फरिश्तों की आमीन से मिल गई तो
تم یہاں زمین پر آمین کہتے ہو، رب کے فرشتے آسمان پر آمین کہتے ہیں، جس کی آمین فرشتوں کی آمین سے مل گئی اس کے پچھلے سارے گناہ معاف ہو جائیں۔ اے اللہ کے نبی، رفع الیدین سے ملے گا کیا؟ لوگ تو کہیں گے یہ مکھیاں اڑا رہا ہے، رفع الیدین کرتے دیکھ کر کہیں گے وہاں بھی ہو گیا، تو بھی دین چھوڑایا آنے سے پہلے، سعودی عرب آنے سے پہلے کیا پڑھایا جاتا ہے، کیا نصیحت کی جاتی ہے؟ کہا دیکھو وہاں جا رہے ہو، ریال لے کر آنا، ان کا دین لے کر نہ آنا۔ وہ وہاں بھی بنا دیتے ہیں، توحید پر پختہ کر دیتے ہیں، پھر کوئی بری کرنے والا نہیں، کوئی چپ شاہ نہیں، کوئی مرچو شاہ نہیں، کوئی ککڑ شاہ نہیں، کوئی گھوڑے شاہ نہیں۔ کیسے ہم نے الٹے نام رکھ رکھے ہیں پیروں کے، گھوڑے شاہ، گھوڑا آگے شاہ، نانگے شاہ، نانگا، ننگا، چپ شاہ، بولتا ہی نہیں، یہ سب شاہ بن گئے۔ مرچو شاہ، مرچ جس کو کھاؤ تو آگ لگ جاتی ہے بدن میں، آنکھوں سے پانی بہنے لگ جاتا ہے، مرچو شاہ، لسوڑی شاہ، پسوڑی شاہ، یعنی شاہ ساتھ لگا دو جانوروں کا۔ ایبٹ آباد جاتے ہوئے حویلیاں سے آگے اور ایبٹ آباد کے درمیان میں ایک جگہ ہے جس کا نام ہے کھوتا شاہ، کھوتا قبر، قبر کے اندر بھی وہ بزرگ ہے جس کا نام کھوتا ہے، دیتا ہے کیا اولاد؟ وہاں جانا، ان کا دین قبول نہ کرنا۔ اے اللہ کے نبی، رفع الیدین کے بدلے میں ملے کیا کیا؟ عقبہ بن عامر الجہنی صحابی بیان کرتے ہیں، لکل اسم حسنہ، اللہ ایک مرتبہ رفع الیدین کرنے کے بدلے میں 10 نیکیاں لکھ دیتا ہے۔ کیسے؟ لکل اسم حسنہ، یہ جب ہاتھ اٹھتے ہیں 10 انگلیاں اٹھتی ہیں۔ صحابی تشریح کرتے ہوئے اللہ کے نبی کے قول کو بیان کرتے ہیں کہ ہر انگلی کے بدلے میں اللہ نیکی لکھ دیتا۔ پہلی دفعہ ہاتھ اٹھاتے ہیں آپ، وتر میں اٹھاتے ہیں، عیدین میں اٹھاتے ہیں، وہ اٹھا لیتے ہیں اس لیے کہ امام نے کیے، یہاں کیوں نہیں اٹھاتے؟ یہ امام الانبیاء نے کیا ہے، یہ خطیب انبیاء نے کیا ہے، یہ سید و ولد آدم نے کیا ہے، ساری دنیا کا سردار ہے، جنت کا دروازہ کھٹکھٹانے والا، جنت کی سیر کر کے آنے والا، اپنی امت کو بتلانے والا، جنت کے راستے پر چلنے والا، جنت لے کر دینے والا، جنت کی خوشخبریاں سنانے والا، اس کی سنت پر چلتے ہوئے آپ کو کیا وجہ ہے؟ شرم و حیا آ جاتی ہے؟ ہاتھ کھڑا کر کے بتائیں، آج کے بعد کون شخص نبی کے طریقے پر نماز پڑھے؟ یا اللہ ان لوگوں نے ہاتھ اٹھا لیے، ان کے ہاتھوں کو نیچے گرنے نہ دینا، ہمارے ذمے ہاتھ اٹھوانے تھے، تیرے دین کو پہنچانا تھا، تبلیغ تھی، منوانا تیرا کام ہے، یا اللہ تیرے ہاتھ میں ان بندوں کے دل ہیں۔ کیا فرمایا اللہ کے نبی نے؟ رحمان کی دو انگلیوں کے درمیان بندے کا دل ہے، جیسے چاہتا ہے پھیر دیتا ہے۔ اے اللہ، جن لوگوں نے ہاتھ اٹھائے ہیں یہ وعدہ کرتے ہوئے کہ آئندہ وہ محمدی نماز پڑھیں گے، اے اللہ ان کے دل حنفیت سے محمدیت کی طرف پھیر دے، اے اللہ وہ نبی کی سنت کے مطابق نماز پڑھیں، روزہ رکھیں، حج کریں، زکات دے، ہر طریقے میں تیرے نبی کا اسوہ حسنہ سامنے رکھیں، اس لیے کہ تیرا نبی ہی جنت کے راستے پر چلانے والا اور جنت کی خوشخبری دینے والا، اور یہ کہنے والا، من اتانی دخل الجنہ، جو میرے پیچھے چلا وہ جنتی ہے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔